चलो मैं इस सोने को मूंगफली से भरी कढ़ाई में छिपा देती हूँ। अब तुम सबको इसे ढूंढना है, पहले तुम आओ। मैं हूँ एकदम लाल, इसलिए पूछने आई हूँ मेरे सोने के हाल चाल। मुझे तो एक गुड़िया मिली है। ये लो और गुड़िया मौज करो अब। इतनी सारी गुड़िया, मजा आ गया। देखती हूँ मुझे क्या मिलता है। मुझे मिला है एक छोटा सा केक। कोई बात नहीं, ये लो एक बड़ा केक, अब खूब खाओ। इस बंदरिया को केक खाते देख मजा आ रहा है। आज तो तबाही मचा दूंगा। अगर सोना नहीं मिला तो ये क्या, पर्ची, इसमें लिखा है लाल सोना। ये लो तुम्हारा लाल सोना। इसका तो पोपट हो गया। अब मेरी बारी, देखती हूँ क्या मिलता है। मुझे तो कुछ नहीं मिला। कुछ नहीं मिला तो ये ले भूतनी बना देंगे तुझे। अब मेरी बारी है क्या? इसमें लिखा मूंगफली को अपने मुंह से किसी और को दो। मुझे तो शर्म आ रही है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पैसे से ज्यादा माँ से प्यार करने वाले वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करें। शर्माती क्यों है ला मूंगफली को मुंह में। अब तो मैं अकेली बची हूँ। अब मेरा क्या होगा? आखिरकार सोना मिल गया। अब इसको लेकर पूरे बाजार को खरीद डालूंगी। हट जाओ सब।